नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त अमित शर्मा और आप देख रहे हैं मैड मैकेनिक गराज। तो आज की वीडियो जो है बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि अगर जो मैं स्विच के बारे में बताने वाला हूं, अगर ये ख़राब होता है तो सबसे पहली चीज़ तो आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। और अगर ये रास्ते में कहीं ख़राब होता है तो आपको किस तरह की प्रॉब्लम जो है फेस करनी पड़ेंगी और ये सिम्टम क्या देता है शुरू में ही। तो अगर ये ख़राब हो रहा है तो ये पहले से ही कुछ सिम्टम्स जो है वो आपको दे देगा। अगर आप इनको इग्नोर करते हो, अगर गाड़ी कहीं बंद होती है, फिर वो दोबारा वहाँ पर स्टार्ट नहीं होगी। सेंसर के बारे में पूरा जानने के लिए वीडियो को पूरा दिखेगा। तो ये सेंसर है आपका क्लच पैडल स्विच। क्लच पैडल स्विच जो है आपके क्लच पैडल के ऊपर ही लगा होता है, जिससे कि कार को ये सिग्नल मिल जाता है। जब आप क्लच दबाते हैं तब कार को, ईसीएम को ये सिग्नल मिल जाता है कि आप जो है क्लच प्रेस कर चुके हो, और कार का ईसीयू ये समझ जाता है कि अब आपको इस वक्त फ्यूल की ज़रूरत नहीं होती है, तो वो इंजेक्टर्स पे और अगर स्पार्क प्लग है तो इन दोनों के ऊपर से पल्स जो है वो कम कर देता है, जिससे कि फ्यूल कंजप्शन जो है वहाँ पर कम हो जाता है। और ये स्विच जो है कई सारी चीज़ें जो है आपकी कंट्रोल कराता है कार के ईसीयू से। सबसे पहले तो जैसे ही आप प्रेस करते हो, आपका यहाँ फ्यूल सेव होता है। कार का आरपीएम जो है, जब फ्यूल सेव होता है तो आरपीएम डाउन होता है, जो ब्रेकिंग एफिशिएंसी है वहाँ पर ये भी बढ़ा देता है। अब आते हैं इसके फॉल्ट के ऊपर। ये कई तरह के फॉल्ट जो है सिम्टम सबसे पहले तो आपको ये देता है। सबसे पहली चीज़ ये है कि गाड़ी आपकी, कई बार क्या होता है कि जब आप सेल्फ लोगे तो वो एक बार में स्टार्ट नहीं होगी। कई बार क्या होगा कि सेल्फ घूमेगा लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। ये हो गया पहला सिम्टम। दूसरा सिम्टम ये है कि स्टार्ट होने के बाद गाड़ी मिसिंग बहुत करेगी। ये दो फॉल्ट जो हैं जिसे आप इग्नोर नहीं कर सकते, और हो सकता है चेक इंजन आपकी आकर चली जाए। चेक इंजन की प्रॉब्लम जो है आएगी जाएगी, तो आप इसको इग्नोर बिल्कुल ना करें। अगर इसका कोड जो है वो अगर दिखाता है तो सबसे पहली चीज़ जो है कि आप इस सेंसर को या स्विच जो है इसको आप तुरंत चेंज कर देंगे। तो बेसिकली 4 तरह के फॉल्ट जो है यहाँ पर आते हैं। सबसे पहला जो है, अगर ये ख़राब हो जाता है कहीं भी, तो आपका स्टार्टर मोटर जो सेल्फ है वो काम नहीं करेगा। दूसरी चीज़ है कि अगर गाड़ी स्टार्ट हो भी जाती है तो इंजन मिसिंग जो है वो बहुत भयंकर करेगा। इंजन इतना ज़्यादा वाइब्रेट करेगा कि आप उसको प्रॉपर चला नहीं पाओगे, मतलब इरिटेशन होने लगेगी आपको उससे। तीसरा, आपका चेक इंजन शो करेगा ही शो करेगा। और चौथी चीज़ है कि कई बार क्या होता है कि प्रॉब्लम कुछ और होती है और सिग्नल जो है या फिर जो फॉल्ट कोड है वो इस सेंसर का शो करता है। तो यहाँ पर वायरिंग की प्रॉब्लम भी हो सकती है। और अगर आपका स्विच चेक करने पर स्विच सही आता है, उसकी रेजिस्टेंस सही आती है, तो सब उसके बाद आप वायरिंग चेक करें। और ये जब दोनों ही चीज़ और पूरी गाड़ी चेक करने के बाद जब भी अगर ये प्रॉब्लम आ रही है, तब लास्ट में जो है आपका ईसीएम यानी जो कार का ईसीयू है वो ख़राब हो चुका है, तो वहाँ पे आप उसको रिपेयर भी करा सकते हो या फिर सेकेंड हैंड मार्केट से डाल भी सकते हो। तो अगर आपकी गाड़ी में इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है तो इस बारे में आप कमेंट करिएगा कि अगर इस तरह की आपकी कोई प्रॉब्लम आई हो। तो अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखी है तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, जिससे कि इस तरह की और भी वीडियोस जो हैं और प्रैक्टिकली वीडियोस भी जो हैं वो आपको देखने को मिलेगी। क्योंकि क्या होता है कि मैं थोड़ा सा कुछ अलग करना चाहता हूँ, इसलिए मैं रेगुलर जो है उस तरह की वीडियोस नहीं बना पाता। मेरा बेसिकली मोटो था कि मॉडिफिकेशन, अब मॉडिफिकेशन जो है वो इंडिया में इलीगल हो चुका है, लेकिन इंजीनियरिंग के तौर पे मैं अभी भी उसको कर सकता हूँ और यूट्यूब पे शेयर भी कर सकता हूँ, और उसके लिए आरटीओ द्वारा परमिट भी मिल जाती है। तो अगर इस तरह की वीडियोस, अगर आपको मॉडिफिकेशन, इंजीनियरिंग, रिपेयरिंग और भी बहुत सारी चीज़ें जो हैं इनके बारे में आपको वीडियोस चाहिए, तो आप कमेंट सेक्शन में बताइए। और चैनल ग्रो हो जैसे जैसे होता जाएगा वैसे वैसे आपको एक से बढ़कर एक वीडियो इस चैनल पर मिलेंगी। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलता है अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।